अगर आप भी इस टाइप का बोर्ड यूज़ करते हो और आप इसमें हमिंग और बीप साउंड का इशू फेस कर रहे हो, तब घबराओ मत। आपका भाई इसका एक परमानेंट सॉल्यूशन लेके आया है। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि इसका जो हमिंग है और बीप साउंड है उसका सोर्स क्या है। तो पहला रीज़न मैं बताता हूँ। देखो, तो इस टाइप के जो भी बोर्ड है ये ट्रांसफार्मर से चलता है। 12012 का ट्रांसफार्मर के साथ लगा के इसको चलाना पड़ता है, ये तो सबको ही मालूम है। लेकिन हमिंग और बीप साउंड क्यों आता है, सबसे बड़ा सवाल तो यही पे है ना। तो देखो, जो ट्रांसफार्मर हम यूज़ करते हैं ये अनप्रोफेशनल तरीके से बनाया जाता है। मतलब एक ट्रांसफार्मर को अगर हम सही तरीके से नहीं बनाएंगे तो वो हमिंग पैदा करेगा। और जो ट्रांसफार्मर हम यूज़ करते हैं, लोकल मार्केट में जो ट्रांसफार्मर मिलता है, चीप ट्रांसफार्मर जो होते हैं, उसमें क्या होता है कि उसका जो वाइंडिंग है वो सही तरीके से खींचा नहीं जाता है। तो वाइंडिंग को अगर सही तरीके से खींचा नहीं जाएगा तो क्या होगा, वाइंडिंग में गैप रह जाएगा। वाइंडिंग में अगर गैप रह जाएगा तो वहाँ पे नॉइज़ जनरेट होगा। ठीक है, तो मैग्नेटिक फील्ड का बात है, वो आपको समझ नहीं आ पाएगा। ठीक है, तो उतना समझने की ज़रूरत भी नहीं है। आप बस अच्छा एक ट्रांसफार्मर लगा दो। आपके जो ट्रांसफार्मर जिसमें हमिंग का इशू आ रहा है उसको फेंक के एक अच्छा ट्रांसफार्मर लगा दो, हमिंग दूर हो जाएगा। तो ये तो गया हमिंग के बाद। ठीक है, तो अब जानते हैं बीप साउंड क्यों होता है। सबसे बड़ा दिक्कत तो बीप साउंड का है, क्योंकि हमेशा ही इसमें एक बीप नॉइस हमें सुनाई देता ही है। तो देखो, इस टाइप के बोर्ड में एक आउटपुट रहता है जो कि हमारा ब्लूटूथ मॉड्यूल के लिए है। देखो, इस टाइप के ब्लूटूथ मॉड्यूल हम चलाने के लिए इस टाइप के जो आउटपुट है वो यूज़ करते हैं। और यहीं पे दिक्कत है, ये जो वोल्टेज रेगुलेटर आईसी है ये आउटपुट में रिपल पैदा करता है। ये भी थोड़ा कॉम्प्लेक्स बात है, तो इतना आपको समझने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, इस वाले जो 7805 आईसी का जो आउटपुट है इसको यूज़ नहीं करना है। इसको वैसे की वैसे रहने देना है, या फिर इसको आप उखाड़ के फेंक दो। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बोर्ड काफ़ी अच्छा है। और करना क्या है, ब्लूटूथ मॉड्यूल के लिए आप एक डेडिकेटेड पावर सोर्स लगा दो। मतलब एक अलग से आप पावर सोर्स लगा सकते हो। अलग से पावर सोर्स मतलब एक मोबाइल का चार्जर। ठीक है, पुराना मोबाइल का चार्जर आप यूज़ कर सकते हो। अगर वो भी नहीं करना है तो एक और सॉल्यूशन मैं आपके लिए लेके आया हूँ। वो क्या है कि मार्केट में इस टाइप के कन्वर्टर्स मिलते हैं। इसको कहते हैं डीसी डीसी कन्वर्टर्स। ठीक है, और ये बक कन्वर्टर है, डीसी डीसी स्टेप डाउन कन्वर्टर। तो इसमें क्या होता है कि इसके इनपुट में हम कोई भी वोल्टेज को देंगे, मतलब 5 वोल्ट से ऊपर आपको देना पड़ेगा। और आउटपुट साइड में इसको हम 5 वोल्ट पे सेट कर सकते हैं इस वाले मॉड्यूल को। तो पहले आप इनपुट साइड में इनपुट साइड लगाओ। ठीक है, मतलब देखो, तो इसको लगाना कहाँ पे है वो भी मैं बता देता हूँ। यहाँ पे मत लगाना। तो इसमें तो मैंने कैपेसिटर उखाड़ दिया है, तो इसको साइड करके इसमें दिखा देता हूँ। तो देखो, आपके बोर्ड का जो 2 कैपेसिटर रहेगा, 2 कैपेसिटर का एक कैपेसिटर को चूज़ करना है। ठीक है, कोई भी एक कैपेसिटर ले लो। और देखो, ये एक कैपेसिटर है और इसका इस साइड में नेगेटिव टर्मिनल है, मतलब ये वाला टर्मिनल नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है। तो यहाँ पे 2 वायर लगा दो और लगा के बक कन्वर्टर में लगाना है। और बक कन्वर्टर के लगाने के बाद यहाँ का जो आउटपुट है, मतलब बक कन्वर्टर का जो आउटपुट है, इसको डायरेक्टली ब्लूटूथ के साथ नहीं जोड़ना है। पहले इसको ट्यून करना है, मतलब इसका आउटपुट को सेट करना पड़ेगा। आपको 5 वोल्ट पे सेट करना पड़ेगा। कैसे सेट करोगे, देखो ये जो पोटेंशियोमीटर है, ये पोटेंशियोमीटर में एक स्क्रू टाइप का दिख रहा है ना। तो इसको घुमा के हमें इसका आउटपुट वोल्टेज सेट करना पड़ेगा। तो
थोड़ा टेक्निकल चीज़ है, मतलब इसमें एक मल्टीमीटर लगा के आपको वोल्टेज को देख के सेट करना पड़ेगा। तो इतना करने के बाद आप ब्लूटूथ मॉड्यूल लगा दो, आपको बीप साउंड बिल्कुल नहीं आएगा। तो ये तो मैंने सेकंड सॉल्यूशन बताया। और पहला जो सॉल्यूशन था, मतलब आप एक मोबाइल फ़ोन का चार्जर यूज़ करो, वही इजी है। तो मोबाइल फ़ोन का चार्जर अलग से लगा दो एसी के सप्लाई में, क्योंकि ट्रांसफार्मर का सप्लाई भी एसी से मिल रहा है। तो इस टाइप के सॉल्यूशन आप इजीली कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने ये बताया इसीलिए क्योंकि अगर आप इस वाले बोर्ड को ना यूज़ करके इस वाले बोर्ड को यूज़ कर रहे हो, क्योंकि यहाँ पे तो कोई मतलब जो बैटरी से यूज़ करना चाहेगा, मैं बैटरी से यूज़ करता हूँ, तो इसीलिए मैं बक कन्वर्टर का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। ये डीसी स्टेप डाउन कन्वर्टर जो है, तो इसमें मेरे को हेल्प होता है, क्योंकि इसमें तो मेरा कोई एसी पावर सप्लाई का कोई जगह नहीं है, क्योंकि मैं बैटरी से यूज़ करता हूँ और बैटरी से डायरेक्टली इसको स्टेप डाउन करके मैं ब्लूटूथ मॉड्यूल को चलाता हूँ। इससे मेरे को फ़ायदा होता है। तो आप भी इस तरीके से मॉडिफिकेशन कर सकते हैं और बीप साउंड और हमिंग साउंड दोनों को हटा सकते हैं। हमिंग साउंड के लिए आपको ट्रांसफार्मर बदलना पड़ेगा और बीप साउंड के लिए आपको 7805 IC को यूज़ नहीं करना है। बस इसको नहीं यूज़ करो, मतलब इसको फेंक दो, आपका बीप साउंड भी गायब हो जाएगा। और इस वाले जो एम्पलीफायर्स है, इसका आउटपुट बहुत ही अच्छा होते हैं। बस वही प्रॉब्लम बीप साउंड और हमिंग का, इस दोनों प्रॉब्लम को अगर आप ठीक करोगे तो आपका सिस्टम काफ़ी अच्छा चलेगा। तो आई होप गाइस आपको वीडियो समझ आ गया है और आप ट्राई कर सकते हैं इसको। और ट्राई करने के बाद अगर कोई दिक्कत होता है तो आप मुझे कमेंट करो, ठीक है। और कोई भी जानकारी हो तो मुझे नीचे कमेंट करो, मैं आपके लिए हमेशा ही खड़ा हूँ। तो आज के वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।